महाराज जी, आपको मेरा कोटि कोटि नमन। महाराज जी, मैं पुरुषोत्तम पांडे मध्य प्रदेश के जबलपुर ज़िले के सेहुरा तहसील से हूँ। महाराज जी, मैं बहुत परेशान था। मेरे को हार्ट अटैक आया, काफ़ी पैसा भी लगा, पर पूर्ण रूप से स्वस्थ नहीं हो पाया। मैं शुगर का पेशेंट हूँ। लगभग 20 वर्ष से मेरे को शुगर है, बीपी है। मैं दवाइयाँ खा खा के परेशान हो गया था। रोज़ डेली 15 से 20 टैबलेट मेरे को खाना। इस टैबलेट की वजह से मैं डिप्रेशन का शिकार हो गया था। ज़िंदगी के दिन गिनने लगा था कि मैं तो दवाइयों पर टंगा हूँ, अब एक न एक दिन मेरी मौत संभव है, और मैं दिन गिन रहा था अपनी मौत का। परंतु अचानक स्वामी जी, माँ की कृपा से यूट्यूब पर मैंने आपको एक वीडियो देखा, 2 मिनट की ताली। उसको मैंने चालू किया और आपके खूब सारे वीडियो मैंने यूट्यूब पे देखे, जिसमें 1.25 लीटर पानी, 8 की आकृति पे 8 मिनट चलना, एक्सरसाइज करना, प्राणायाम करना, वो सारी चीज़ें मैंने की। विगत 3 माह में जो मेरी शुगर 350 से 400 रहती थी, अब 120 से 135 पे आ गई है। मेरा हार्ट टोटल नॉर्मल है। अब तो मैं दौड़ के छत की सीढ़ियाँ चढ़ता हूँ और उतरता हूँ, छत पे दौड़ता भी हूँ, डंबल वगैरह करता हूँ, डंडे बिट्ठक मारता हूँ। मेरे को किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हार्ट में नहीं है। शुगर भी टोटल नॉर्मल है। ये सब स्वामी जी आपके बताए हुए रास्तों पर चलने से हुआ है। आप तो सारे जगत का कल्याण कर रहे हैं। आप ईश्वर का दूसरा रूप है। आपने तो लोगों का इतना भला किया है। मैं अपने आप से जानता हूँ स्वामी जी, मैंने कई लाख रुपए खर्च कर दिया, पर मेरे को कोई लाभ नहीं मिला। बस एकदम पैसा जा रहा था, और थोड़ा सा चलने से हाँफी आ जाती थी, सांस फूलने लगती थी। अब 3 महीने के पीरियड के बाद मेरी शुगर टोटल नॉर्मल है। हार्ट में किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं है। जो मेरी चमड़ी लटक गई थी, हार्ट अटैक के बाद चमड़ी लटकने लगी थी, हड्डियों ने मांस छोड़ दिया था, अब मेरे हाथ पैर सारे मजबूत हो गए, हड्डियां तन गई हैं, मांस चिपक गया है हड्डियों में, चमड़ी टाइट हो गई है, मेरे हाथ पैरों में बहुत ताकत आ गई है। अब तो मैं खूब दौड़ता भागता हूँ। मेरे को किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। मेरे को लगता है कि मैं अपनी उम्र से 10 साल कम हो गया हूँ। बहुत ताकत आ गई है मेरे हाथ पैरों में। मेरी बिटिया पूछती है कि पापा आप ऐसा क्या लगाते हो कि आपकी स्किन इतनी ग्लो हो गई है। मैं कहता हूँ बेटा, ये सब दिव्य सागर महाराज जी का चमत्कार है। उनके बताए हुए रास्तों पर चलता हूँ। तुम भी ऐसा ही किया करो, तुम्हारी चमड़ी भी चमकदार हो जाएगी। स्वामी जी, अब मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ, और हमेशा माता से यही प्रार्थना करता हूँ कि हे माँ, महाराज जी जैसे देवता स्वरूप व्यक्ति को बहुत लंबी आयु दो, वो हमेशा लोगों का कल्याण करती रहे। महाराज जी, हमारी टोटल दवाइयाँ बंद हो गई हैं। मैं केवल 24 घंटे में शुगर की 1 टैबलेट लेता हूँ बस। हार्ट की सारी दवाइयाँ बंद हैं, और मैं भरपूर परिश्रम करता हूँ। ना मेरे को थकान होती है, ना सांस फूलती है, ना मेरे को अब बीपी की समस्या है। मैं टोटल ठीक हो गया हूँ स्वामी जी। मैं इस वीडियो के माध्यम से अपने बाकी भाई बहनों को, माताओं को यही संदेश देना चाहता हूँ कि आप यूट्यूब में महाराज जी को सुनते तो हैं, पर उनको अमल भी करिए। अपने जीवन में उनकी बातों को उतारिए, तभी आपका कल्याण है और महाराज जी का परिश्रम भी सार्थक है। अन्यथा वो तो बताएंगे, करें ना करें वो हमारे ऊपर। तो मैं सभी भाई बहनों से हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूँ कि उनकी इस चमत्कारिक कारगर तरीक़ों को आप इस्तेमाल करें और अपने जीवन को धन्य करें, और साथ ही महाराज जी को भी धन्य करें, क्योंकि अगर हम स्वस्थ होंगे तो हमसे ज़्यादा खुशी महाराज जी को होगी। महाराज जी, आपको मेरा कोटि कोटि नमन। जय माता।